ये लड़की चुपके से इस खिलौने को रिंग के अंदर डालकर मालिक को दिखाती है। ये देखकर इनका मालिक खुश हो जाता है और फिर अगले बंदे को भी ऐसे ही रिंग डालने के लिए बोलकर फाइल चेक करने लगता है। और फिर ये लड़का चालाकी से इस खिलौने को रिंग के अंदर डालकर मालिक को दिखाता है। ये देखकर इनका मालिक और ज्यादा खुश हो जाता है। और अब इस लड़के की बारी आती है, लेकिन ये लड़का बिना चीटिंग किए रिंग को फेंकता है। लेकिन ये लड़का रिंग को खिलौने के अंदर नहीं डाल पाता है और गेम को हार जाता है। और फिर इनका मालिक बोलता है, ये टास्क तो पूरा हुआ, अब फाइनल गेम की बारी है। मैंने तुम तीनों के सामने ये 3 गिफ्ट को रखा है, जिसमें से तुम तीनों को एक गिफ्ट को उठाना है और फिर ये तीनों एक एक गिफ्ट को उठा लेते हैं। लेकिन ये लड़की इस लड़के के उठाए गिफ्ट से अपने गिफ्ट को बदल देती है और फिर ये लड़का जल्दी से अपने गिफ्ट को खोलता है और इसके गिफ्ट से स्मार्ट वॉच निकलता है। जिसके बाद ये लड़की भी अपने गिफ्ट को खोलती है और इसके गिफ्ट से 20,000 रुपए निकलता है। लेकिन आगे इस लड़के के गिफ्ट से क्या निकला, उसे देखने से पहले जन्नत और स्वर्ग माँ के कदमों में है। जो इस बात को मानते हैं केवल वही इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जाते जाते कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिखना। लास्ट में इस लड़के का गिफ्ट खाली होता है।